चाहे अमेरिका हो, रूस या फिर चीन। तीनों ही देश दो तरह के 5वीं पीढ़ी के फाइटर जेट का इस्तेमाल करते हैं। देखो, यूएस F-22 रैप्टर जो एक ट्विन इंजन फाइटर जेट है, वही F-35 एक सिंगल इंजन फाइटर जेट है। चीन इस्तेमाल करता है J-20 जो कि ट्यून इंजन फाइटर जेट है। दूसरा फाइटर जेट है J-35 जो एक सिंगल इंजन फाइटर जेट है, जिसे कभी कभी F-35 की कॉपी भी बोलते हैं। रूस यूज करता है Su-57 और फ्यूचर में आने वाला है। उनका Su-75 चेकमेट। वही इंडिया की बात करें तो इंडिया अभी काम कर रहा है अपना एक ही सिंगल 5वीं पीढ़ी का फाइटर जेट, जिसका नाम है AMSEA, जो कि 2023 तक इंडियन एयरफोर्स में शामिल हो सकता है।